parents of the NEET PG examination are once again demanding from the government that their exam be postponed by up to 8 to 10 weeks. The last time, because of the Supreme Court hearing on the OBC reservation, the counselling was also delayed. And during the entire COVID pandemic, these have been the corona warriors that have donned hazmat suits and PPEs to protect patients and people, taking care of them within hospitals when India was witnessing a very sharp and bad second and third wave. I'm going to speak to a few aspirants. This is a library where they all are preparing and studying right now, because at the moment they have no alternative because the government has not given them any response on whether the NEET PG examination will be postponed. Ma'am, tell me your name. Dr. Sneha. Dr. Sneha, what is the reason that this time you guys are demanding that the NEET PG examination should be postponed? See, there are many agendas. The first point is there is a change in the counselling schedule. So because of that, the stray vacancy has been postponed. So then the rule of stray vacancy is that many states' stray vacancy has also been postponed. So the rule of stray vacancy is that we have to go from college to college and apply for the state counselings. And at the same time, we have to prepare for the exams also. So we are in a dilemma whether to go for the counselling or we should study for the exam. And this is not a small exam that we can just revise in 10 days or so, because 19 vast subjects are there. And whenever there is a COVID wave or something, the government always asks us, the frontline workers, to come and help. But when it comes to us, there's no one to help. And then rest. These are some of the issues. Can someone else tell? Would you tell me, do you not have enough time to prepare for this exam? Kya waqai mein waqt kam hai? Obviously, वक्त कम है क्योंकि उन्होंने first time जब date रखी तो 6 month के अंदर ही date रखी थी, जो March में थी. फिर उन्होंने postpone किया 2 month से. अभी मतलब हमें sure, हमें कभी भी ऐसी stability नहीं आई. कभी लगा कि हाँ 3 महीने में exam है, कभी लगा 2 महीने में exam है. तो हम mentally stable हो ही नहीं पाए और ठीक से concentrate भी कर ही नहीं पाए. हम mentally बहुत unstable है and postponement चाहिए ही चाहिए हमें. और हर एग्ज़ाम के बीच में, लाइक प्रीवियसली हर एग्ज़ाम के बीच में 1 year का गैप रहता है, बट दिस टाइम लास्ट ईयर द एग्ज़ाम वॉज ऑन September 21st एंड September 11, 2021 एंड नाउ इट्स ऑन May 21st. सो वी डिडंट गेट द इक्वल लाइक अपॉर्चुनिटी टू प्रिपेयर लाइक अदर एस्पिरेंट्स ऑफ प्रीवियस ईयर. क्या यही कारण दिखाई दे रहा है इस वक्त भी, जो आप लोग प्रिपेयर्ड नहीं है? क्योंकि लोगों का बड़ा सवाल ये भी कि आप में से कई लोगों का तबका है जो चाहता है कि एग्ज़ाम हो जाए वक्त पर. नहीं, ऐसा कुछ नहीं है. एक्चुअली पोस्टपोनमेंट का मेन रीज़न ये है कि हमारी काउंसलिंग बहुत डिले हुई. एक दो बार उन्होंने शेड्यूल निकाला, फिर शेड्यूल को चेंज किया. अभी स्टे वैकेंसी भी चल रही है, कुछ स्टेट्स में भी कैंसिल हुई हैं, पोस्टपोन्ड हुई हैं. अब 15 डेज में 19 सब्जेक्ट कैसे पढ़ सकते हैं हम? रिवाइज कैसे करेंगे? जो मिड रैंकर्स हैं उनका लॉस हो रहा है, जो इंटर्न्स भी छूट रहे हैं उनका लॉस हो रहा है. अगर 10-20 दिन या 6 to 10 weeks का अगर जो ये पोस्टपोनमेंट कर देंगे तो उसमें कवर भी हो जाएंगे, इंटर्न्स भी आ जाएंगे, मिड रैंकर्स का भी मतलब लॉस नहीं होगा इससे. मतलब आई डोंट थिंक ये जो पोस्टपोनमेंट नहीं चाह रहे हैं उनका कोई लॉस होगा इससे. अगर होता है तो लॉस हमारा ही हमारा होगा बस. आप लोग कौन से स्टेट से हैं और आपका पर्टिकुलर प्रॉब्लम क्या है नीट पीजी एग्ज़ाम को लेकर? मैं हरियाणा से हूँ बेसिकली. मैम एक्चुअली क्या है कि मैम प्रिपरेशन के लिए पूरा टाइम ही नहीं मिला. जब मैम लास्ट हमारा एग्ज़ाम September 2021 में था, अब सिर्फ टोटल 6 months हुए हैं, तो मैम कहाँ से प्रिपेयर कर लेंगे मैम ये बताइए. मैम जब हमारी टाइम था कोरोना वॉरियर्स का, तो हमने मैम सबसे आगे फ्रंटलाइन वॉरियर्स की तरह काम करा. तब उस टाइम प्राइम मिनिस्टर हमारे श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे साथ आते थे, कहते थे तुम काम करो, तुम आ गए हो. तो अब हमारे साथ कोई बात करके खुशी नहीं है, कोई बात करने जाते हैं कोई बात ही नहीं करते मैम. अब बताओ हम जहाँ के हेल्थ मिनिस्टर से बात करो वो बात करते ही नहीं है, तो हम जाके कहाँ किस से बात करें मैम ये बताइए मैम. So a few representations have also gone to the health ministry, but at this moment we've not received any word from whether or not the examinations will be cancelled. Sir, आप बताइए कि स्वास्थ्य मंत्रालय से एक representation गया था वहाँ पर बातचीत करने के लिए, लेकिन अब सिर्फ 10 दिन ही कुल बच गए हैं exams होने में. तो अभी तक कोई वहाँ से आया नहीं है विचार या उनकी जो विचारधारा है कि postpone करेंगे नहीं, तो आप लोग क्या करेंगे इसमें? मैम अभी तक तो उन्होंने कुछ ऐसा क्लियर किया नहीं है वेदर दे आर गोइंग टू पोस्टपोन इट और नॉट. तो जस्ट वी आर वेट एंड वॉच की एक सिचुएशन है, प्लस एक PIL सुप्रीम कोर्ट में भी है. तो शायद 13 को उसका हियरिंग का कुछ है.
बस मोस्ट प्रोबेबली कोशिश तो यही है कि मिनिस्ट्री से कुछ हमें रिप्लाई मिल जाए पहले ही, पर अभी तो कोई कुछ सुनवाई है नहीं उधर। तो PIL फाइल करने की नौबत क्यों आ गई है? क्योंकि मिनिस्ट्री से कोई रिस्पॉन्स ही नहीं है। हेल्थ मिनिस्टर मिलना नहीं चाह रहे हैं, जो उनके सेक्रेटरीज है उन पे उन्होंने डाल रखा है, तो दे आर नॉट रिस्पॉन्डिंग लाइक दैट। तो और वैसे भी टाइम इतना कम है, पिछले एग्जाम में इस एग्जाम में प्रॉपर टाइम नहीं मिला, प्लस स्टे वैकेंसीज और काउंसलिंग साइमल्टेनियसली इट इज़ गोइंग ऑन। हमारा रीज़न यही है, इसलिए पोस्टपोनमेंट के लिए बोल रहे हैं, और अननेसेसरली थोड़ी है कि जस्ट वी वांट टू डिले द एग्जाम। तो दिस इज द मेन रीज़न। आप भी बताएं, अपना नाम बताएं, कौन से राज्य से हैं, और ये बताएं कि पिछले कोरोना काल से ही चल के अभी तक ये प्रॉब्लम आ रही है आप लोगों को? देखो, मेरा नाम डॉक्टर संजीव है, राजस्थान से मैं हूँ। सरकार इतनी असंवेदनशील है कि उनको समझ आना चाहिए, इंडिया का सबसे टफेस्ट एग्जाम है नीट PG जो बच्चे देने जा रहे हैं। 2,00,000 फॉर्म भरे गए हैं उसमें। अभी तक जिन बच्चों की कोविड में पोस्टिंग डिले हुई थी, अभी तक उनकी पोस्टिंग कंप्लीट नहीं हो पा रही है, कैसे आप एग्ज़ाम करवा दोगे? दूसरी चीज़ ये है कि अभी काउंसलिंग चल रही है, हम लोग खुद काउंसलिंग में बैठे थे, अभी 10 दिन में कैसे आप करवा दोगे दोबारा एग्ज़ाम? कम से कम मिनिमम 6 महीने का गैप उसमें होना चाहिए। बट फिर भी सरकार से हम लोग तो यही डिमांड करें कि एटलीस्ट 2 महीने के लिए तो कम से कम डिले कर दो, ताकि सबको एक फेयर चांस मिलना चाहिए। इसमें हम लोगों की कौन सी गलत, हमारी सब वाजिब मांगे हैं जिनको लेके, हमारी 2 ही चीज़ें हैं कि एग्ज़ाम को 6 से 8 हफ्ते किया जाए। उसका रीज़न ये है कि सिस्टम की वजह से, सिस्टम किसका है, जो कमेटी करवा रही है काउंसलिंग उसकी वजह से, जो हेल्थ मिनिस्ट्री उसकी तरफ से कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं आ रहा उसकी वजह से। तो ऐसे थोड़ी चलेगा, सिस्टम के हिसाब से चलना पड़ेगा। इसी वजह से जब सरकार ने नहीं सुनी, इसी वजह से सारे बच्चों ने इकट्ठा होकर PIL डाली है, और सुप्रीम कोर्ट, हमें पूरा भरोसा है कि सुप्रीम कोर्ट हमारी बात सुनेगा। जब ये हम सब लोगों से हमारा भरोसा उठ चुका, तब जाके हम सुप्रीम कोर्ट पहुँचेंगे। अभी भी आपके माध्यम से सरकार से निवेदन कर रहे हैं कि हमारी सबकी भावनाओं को समझते हुए कम से कम 2 महीना एग्ज़ाम को डिले किया जाए, हम सब लोगों को एक फेयर चांस दिया जाए। सारे कोविड वॉरियर जिन लोगों पे आप फूल बरसा रहे थे, ये वही लोग हैं जो अभी अपनी सभी वाजिब मांगों के लिए आपके पास सामने तरस रहे हैं। तो इन सब वाजिब मांगों के लिए हम बैठे हुए हैं। और All India Students Medical Association has gone to Supreme Court with this particular case because they haven't heard from the Health Ministry yet. But delays and further delays in examination this time again is going to lead to further delays. That's what some people are saying. But what can be the solution for these aspirants? They are the future of the country. They are going to be the future doctors in India. And the MBBS examination, the NEET PG examination, is one of the toughest examinations to crack in the country. Having said that, can the government look at a solution to space examinations as well as counseling for future purposes? And can the voices of these students be heard by the government? Because we are just about 10 days away from this crucial examination, so that the future of the students are not is not in the hands of uncertain uncertainties, and the future does not get lost. With Ravi Totawar in New Delhi, Milan Sharma for India Today.